नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों काफ़ी दिनों से मैं कोई वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। कुछ थोड़ी सी तबीयत भी गड़बड़ सी लग रही थी और कुछ घर के और भी काम थे काफ़ी, तो खेत ऊत का काम भी था, धान धून कटवाने काफ़ी सारी खेती है, तो इस वजह से थोड़ा मैं बिजी था और वीडियो अपलोड नहीं कर पाया। काफ़ी सारे भाइयों के मैसेज आए, फ़ोन आए कि आप ठीक तो थोड़ी तबीयत सी गड़बड़ थी। बाकी अब मैं बिल्कुल फिट हूँ और फ्री हो चुका हूँ मैं सारे काम निपटा के, और आज आपके लिए एक वीडियो मैं बना रहा हूँ और एक बहुत ही अच्छा सा फार्मूला भी बताऊँगा। और दोस्तों ये लगभग देखो फ्री का फार्मूला है, फ्री का। और ये फार्मूला दोस्तों उन भाइयों के लिए है जिन्हें सर्दी जुकाम की दिक्कत रहती है। सर्दी जुकाम बलगम खांसी ये दिक्कत जिन्हें रहती है उनके लिए मैं ये नुस्खा बता रहा हूँ, तो इसे आप नोट कर लें। बाकी जिनकी तसीर गर्म है, जिनके शरीर में ज़्यादा गर्मी रहती है, तो वो इस नुस्खे को ना लें। बाकी अगर गर्म तसीर वालों को खांसी जुकाम बलगम इस तरीके की दिक्कत होती है तो वो इसमें परवाल पिष्टी ले लें। परवाल पिष्टी या परवाल भस्म वो अच्छा काम करेगी। तो फिलहाल अब मैं कफ प्राकृति वालों के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा बता रहा हूँ और है भी दोस्तों फ्री का। अब दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको काले धतूरे के जो फल होते हैं वो ले लें, काले धतूरे के फल, और उन्हें अंदर से कर लें खाली, जो उनका खोखला होगा। उसमें आपको लौंग भर लेने, लौंग फूल वाले लौंग बढ़िया वाले लें आप, अच्छी क्वालिटी के लौंग आप लेके उसमें भर लें। अब जी उसमें भरने के बाद आप उसके ऊपर आटा लीप लें, आटे का लेप लगा दें। जिस तरीके से हम कुज्जी गिलक मत करते हैं उस तरीके से आटा ऊपर लेप के, और आग में उसे भूनना है। अंगारों की आग में भून लो या उपलों की आग में भून लो, मतलब इस तरीके से भूनना है कि जो ऊपर का आटा है वो लाल हो जाए, पक जाए, वो पूरा जले ना, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इतना होने के बाद फिर आप उसे आग में से निकालें, उन लौंगों को कूट के बिल्कुल बारीक पाउडर उनका बना लें और कपड़ छान करके रख लें। अब दोस्तों उसमें से आपको देखो लौंग काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है, तो आपको इस चीज़ का खास ध्यान रखना है। छोटे बच्चे को आप बिल्कुल नाम मात्र दबा दें, 1 चावल के बराबर, और जो बड़ा है तो उसे आप 1 लौंग के बराबर दे दें, 1 लौंग के बराबर आप दवा दे दें। और बाकी इसी तरीके से आप ये दवा 2 लौंगों तक दे सकते हो, जितने 2 लौंगों का पाउडर बनता है उतना तक आप दे सकते हो। बाकी शुरुआत में डोज हल्की रखनी है। तो दोस्तों पुरानी से पुरानी खांसी, नज़ला, बलगम, जुकाम ये दिक्कतें इससे ठीक हो जाएंगी। और दोस्तों आने वाले टाइम में अब कुछ फार्मूले मैं और भी बनाऊंगा, स्पेशल फार्मूले, और लगभग मैं वो कोशिश करूंगा वो फार्मूले मैं सभी को फ्री में दिया करूंगा, वो फार्मूले वो नुस्खे फ्री में दिया करूंगा। तो बाकी आगे देखो ऊपर वाले की क्या इच्छा है, क्या वो चाहते हैं, तो जैसे ऊपर वाले की इच्छा होगी वैसे हम करेंगे। और बाकी काफ़ी सारी दवाइयाँ आने वाले टाइम में आगे मैं फ्री दूंगा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।